तो भाई मैं हूँ दादरीतर, मैं रहा ग्रुप बेंगलोर। तो देख सको भाई, आज एमजी रोड मेट्रो स्टेशन पर आया था। तो भाई दिल्ली की टक्कर बेंगलोर कद्दे भी नहीं दे सकता मेट्रो के मामले में। यहाँ सिक्योरिटी गार्ड हैं और वहाँ सीआईएसएफ वाले जवान रहते हैं। ये देखो भाई मेट्रो स्टेशन कैसा है यहाँ का, और दिल्ली की टक्कर कभी नहीं दे सकता मेट्रो। वहाँ की फैसिलिटी सब कुछ यहाँ देख लो। कम से कम 5 किलोमीटर की 60 रुपये का टोकन मिला है, देख लो। मेरे को ये पूरा जाना था एमजी रोड से, देख सकते हो आप।